मॉम स्पेशल खजाना में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बेसन से दो रेसिपी। एक तो पूरी होगी मिठास की चाहत और दूसरी सर्दी खांसी से राहत। अगर आप मेरे इस तरीके से बनाएंगे तो बनाना और भी आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले बनाएंगे हम हलवाई जैसे बेसन के लड्डू। तो शुरू करते हैं। गैस पर नॉनस्टिक कढ़ाई रखेंगे, देसी घी डाल देंगे। घी मैंने घर का निकला हुआ ही डाला है। गरम होने पर बेसन डाल देंगे। अब गैस की लो फ्लेम कर देंगे और इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब तक खुशबू ना आने लग जाए तब तक हम इसे रोस्ट करते रहेंगे। लड्डू बनाने का मेन स्टेप इसे भूनना ही है। जितना अच्छे से भूनेंगे उतना ही इसका टेस्ट बढ़ेगा। इसे हाई फ्लेम पे नहीं भूनेंगे, नहीं तो ये सड़ भी जाएगा और इसमें कड़वापन भी आएगा। अब इसमें इलायची पाउडर डालेंगे, साथ में हल्दी डालेंगे। हल्दी एंटीबायोटिक होती है। इसे अच्छे से मिक्स कर गैस बंद कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, नहीं तो चीनी मिक्स नहीं होगी। अब नॉर्मल है, अब इसमें चीनी मिक्स कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। मैंने चॉप करके पिस्ता डाल दिया है। आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। हाथों पर घी लगाकर अब इसके लड्डू बनाएंगे। लड्डू बनाते वक्त ध्यान रखें ज़्यादा ठंडा ना हो। बेसन के लड्डू तैयार हो गए हैं। देखने में भी और खाने में भी बिल्कुल हलवाई जैसा स्वाद होगा। अब बाहर के लड्डू खाना ही भूल जाएंगे। अब हम बनाएंगे बच्चों को सर्दी से बचाने का रामबाण इलाज, बेसन का शीरा। अब हम कढ़ाई में देसी घी डालेंगे। देसी घी से हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं और ड्राइनेस भी ख़त्म हो जाती है। देसी घी के वैसे भी बहुत से फ़ायदे हैं। इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें बेसन डालेंगे। इसे हम लो फ्लेम पे ही रोस्ट कर लेंगे। कड़छी को चलाते रहेंगे। आंच को तेज़ नहीं करेंगे। बच्चों को बेसन का शीरा जब भी खिलाएं रात को सोने से पहले ही खिलाएं और पानी बिल्कुल भी ना पिलाएं, नहीं तो इसका असर ख़त्म हो जाएगा। बच्चों को इसलिए देते हैं, गले की ड्राइनेस भी ख़त्म हो जाती है और सर्दी में भी आराम मिलता है। दवाई भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसे चाहे तो बड़े भी ले सकते हैं। बेसन ने घी छोड़ दिया है। अब इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी को मिक्स कर दूध डाल देंगे। आप चाहें तो दूध की जगह पानी भी डाल सकते हैं। अब इसे साथ साथ चलाते रहेंगे जब तक कि कढ़ाई से अलग ना हो जाए। कढ़ाई से अलग होने लग जाए तो समझो शीरा परफेक्ट तैयार हो गया है। अगर कढ़ाई से अलग ना हो तो इसमें घी की कमी रह जाती है, तो कच्चेपन का पता चल जाता है। सारा तैयार हो गया है। अब इसमें कटे हुए बादाम डालेंगे, जिससे बच्चों को इसका भी पोषण मिलेगा। मात्र 2 चम्मच लेने से ही खांसी को आराम मिलता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।